Sure. This is a line today. A little back. Please, guys, everybody, something that goes like that. Okay. Princey, सामने आ जाओ भाई. पंकज सर, सामने आओ. Oh, by the way, एक सेकंड, everybody. पंकज सर अपना हाथ उठाओ. आज पहली बार पंकज सर ने हाथ उठाया और किसी को लगी नहीं है. तो big round of applause for Pankaj. So guys, if you all know, 7-8 महीने पहले की बात है, पहला गीत किया था हम लोग ने यहाँ पर, and that was युवा एंटरटेनमेंट. So युवा एंटरटेनमेंट, पंकज भाई, thank you. सिर्फ इसलिए नहीं क्योंकि आपने मुझे चांस दिया, इसलिए क्योंकि आपने हमको जितने भी गीत बजवाए, हमारी जिंदगी बनी. Mh43 बना, सोल बना. Thank you. लोग मुझे 10 दिन से पूछे जा रहे हैं सोल का और Mh43 का आखिरी गीत है. तो मैं इन लोगों को एक बात बोलना चाहूँगा. हम लोग एक ही म्यूजिक सीन से emotional. So the point is हम लोग एक ही म्यूजिक सीन से हम लोग का फर्ज बनता है कि हम लोग बाकी बैंड्स को भी इनकॉर्पोरेट करें. सोल का सेट 2 घंटे चलता है और Mh43 का सेट भी 2 घंटे चलता है. 4 घंटे शो नहीं कर सकते. हमको बहुत मैसेजेस आते हैं जो लोग बोलते हैं कि आप दोनों ही कर रहे हो, कोई दूसरा तो कर ही नहीं रहा. तो हम लोग ने ये डिसीजन बनाया कि या तो एक दिन में सोल प्ले करेगा Mh43. तो ये लास्ट गीत है जो Mh43 और सोल साथ में प्ले करेगा. और हम लोग ने आप सबको चूतिया बनाया है क्योंकि आज 1 अप्रैल है. एक बात खुली बोलूंगा, सोल और Mh43 को कोई नहीं तोड़ सकता भाई. 200 मैसेज भेजो, गाली दो, कुछ भी करो, सोल और Mh43 साथ में नहीं बचाएगा. Guys, this is 1 April. And it's allowed. No. Fuck me. Okay, but this is 1 April. And it's allowed. So I know a lot of people do it, right? Okay, we both want to say sorry. क्योंकि हम लोगों ने आपको छू बनाया. But guys, साल भर से Mh43 चल रहा है, 6 साल से कश्मीर चल रहा है, 3 साल से सोल चल रहा है, 10 साल से मैं और ये साथ में रहते हैं. अगर आपको ऐसा लगा भी होगा ना कि हम लोग टूटने वाले हैं तो सॉरी गाइस. Mh43 इंडिया आज बहुत नाचेंगे, बहुत गाएंगे. मैं चाहूंगा कि आप लोग एक स्टेप पीछे चले जाओ.